इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी की भी कमेंट में ये नहीं लिखना पड़ेगा कि भाई साउंड इफेक्ट दे दीजिए। मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट का नाम बताता हूँ जिससे आप सभी तरह के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो आ जाइए, मैं लेके चलता हूँ अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। आपको अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ऑन कर लेना है। ओपन होता है, ये myinstance.com का एक वेबसाइट है। आप यहाँ पर कोई भी साउंड इफेक्ट सुन के देख सकते हैं। आपको बहुत तरह के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि आप इस पर क्लिक करते हैं और जो भी साउंड डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से डाउनलोड MP3 में बस आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखो मैं डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ आपको। ये बस सेव हो जाता है। भाई इससे अच्छी वेबसाइट मैंने कभी नहीं देखी। तो जल्दी से ओपन करिए वेबसाइट, अपने साउंड इफेक्ट डाउनलोड कीजिए।